Bismillahir Rahmanir Rahim. The topic of today's lecture is sensory reception in invertebrates, and it includes various types of invertebrate receptors. In this lecture, we will try to cover maximum types of receptors which are found in invertebrate animal phyla. Sensory reception means to receive something from the environment, to sense something from the environment, and it has been known about 2000 years ago. Aristotle first of all identified 5 human senses, and that you know are included a sight, hearing, smell, taste and touch. In 5 senses ko common senses ke taur pe jo hai wo common 5 senses ke taur pe jana jata hai. And today zoologists know that animals also have other senses. Only in human 21 types of senses have been identified. The basic senses hain jo 5 senses hain common senses, iske ilawa 21 types ki senses identify ho chuki hain. For example, common isme jo examples yahan pe hamare paas hain beta animals ke hawale se, tactile receptors, they include sensing or responsible for the sense of touch. Georeceptors, they are involved in the detection of gravitational force. Hygro mean water or humidity. Hygroreceptors are found in animals and are responsible for detection of humidity in the surrounding ambient environment. Proprioceptors, ये वो रिसेप्टर्स हैं जिनको स्ट्रेचिंग या कंप्रेशन, बेंडिंग, टेंशन, स्ट्रेच के हवाले से डिटेक्शन जो करते हैं उनको बोलते हैं प्रोप्रायोसेप्टर्स. फोनोरिसेप्टर्स, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिटेक्शन ऑफ साउंड. बैरोरिसेप्टर्स, प्रेशर के लिए बेटा. कीमोरिसेप्टर्स, केमिकल्स के लिए. और फोटोरिसेप्टर्स फॉर द डिटेक्शन ऑफ लाइट. Thermoreceptors, as you know, they are responsible for the detection of temperature changes, heat and cold, unke liye. Iske alawa aapne suna hoga nociceptors for the detection of pain. There are even other types of senses which are detected by animals. And most vertebrates, they are having a sense of equilibrium as well. Equilibrium hamare paas ya human ki agar hum baat kar rahe ho, the sense of equilibrium is related with the sense of hearing. Hum jab vertebrate receptors padh rahe honge beta, to wahan pe hum hearing aur equilibrium in dono ko saath saath discuss kar rahe honge with reference to vertebrates. And vertebrates sense of equilibrium and sense of body movement, they are also having very fine sensation with reference to touch as compared to invertebrates. Heat, taste, vision, olfaction, audition, ये सारी senses vertebrates की as compared to invertebrates well developed हैं. इस first portion में मेरा बेटा हम लोग पहले discuss करने जा रहे होंगे invertebrate receptors. In addition, receptors in the circulatory systems, they register changes in blood pressure, blood level of carbon dioxide gas, hydrogen ions, and receptors in the digestive system. They are also involved in the preparation of hunger and thirst. इन सारी सेंसेस का एक साथ जिक्र करने का मकसद बेटा ये है दैट वी आर आल्सो हैविंग अदर सेंसेस देन बेसिक 5 सेंसेस. जो आपने बेसिक 5 सेंसेस पढ़ी हुई हैं उसके अलावा ये सारी दूसरी सेंसेस हैं. जैसे कि ब्लड प्रेशर की चेंजेस एक अलग सेंस है, पीएच चेंज को डिटेक्ट करना अलग सेंस है, डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर हंगर के जो रिसेप्टर्स हैं, या हमारे हाइपोथैलेमस के अंदर जो थर्स्ट के सेंटर्स हैं, ये थर्मोस्टेट है, ये सारी की सारी रिसेप्टर्स अलग से इसको एक सेंसरी रिसेप्टर्स और टाइप ऑफ सेंसरी रिसेप्शन के तौर पे आइडेंटिफाई किया जाता है. यहाँ पे कुछ बेसिक डेफिनेशंस गिवन हैं जो आपको हाइलाइटेड नजर आ रही होंगी. स्टिमुलस, प्लूरल इसका आप जानते हैं, स्टिमुलाई इज एनी फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट एन एनिमल कैन डिटेक्ट विद इट्स रिसेप्टर्स. और स्टिमुलस इज ऑल्सो डिफाइंड एज any change in external or internal environment
is referred as stimulus. And receptors which are responsible for the detection of these stimuli, they are also known as transducers. Transducers kyun kaha jata hai inko? Because they can convert one form of energy into the other. Let me give you an example over here. For example, receptors which are known as photoreceptors, light ki detection ke receptors, they're found in our eyes, rods and cones hai beta hamare paas wo. Rods and cones, wo light energy ko nerve impulse ki form mein convert karte hain aur phir us nerve impulse ko hamare brain tak pahunchate hain. Na sirf photoreceptors balki isse pehle jitne bhi types ke receptors humne discuss kiye, sabhi receptors different forms of energy ko transform karte hain. Different forms of energy ko change karte hain in the form of nerve impulse. Taki us nerve impulse ko neurons ke through brain tak pahunchaya ja sake aur phir brain wahan pe unki detection kar sake. Aur beta aap logo ne isse pehle lectures mein padha that neurons they carry their message in the form of nerve impulse. और जो नर्व इंपल्स उनके अंदर जनरेट होती है उस नर्व इंपल्स को हम जनरेटर पोटेंशियल भी कह सकते हैं, एक्शन पोटेंशियल भी कह सकते हैं, लोकल इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का नाम भी दिया जाता है. और मैं दोबारा से ये बात रिपीट करता चलूं दैट ऑल काइंड्स ऑफ स्टिमुलाई आइदर देयर लाइट हीट प्रोप्रायर रिसेप्टर्स ऑल्फैक्शन रिसेप्टर्स टैक्टाइल रिसेप्टर्स नोसीसेप्टर्स थर्मोरिसेप्टर्स they are going to stimulate these receptors and these receptors are ultimately going to produce the nerve impulse. That nerve impulse will be transmitted to the specific area of the brain for further processing or detection. Aur beta jo generator potential hota hai jab ye sensory neuron ke through threshold potential tak pahunchega tabhi iski detection ho payegi. And it causes channels in the plasma membrane to open and create an action potential. अगर मैं यहाँ से आप यहाँ पे आपसे छोटा सा question पूछूं कि बेटा ये जो generator potential है, ये कौन से ions की movement cause करता है, कौन से ions को plasma membrane, neuron की plasma membrane के inward flow cause करता है, तो obviously answer होना चाहिए कि sodium ions, because हमने पढ़ा था active membrane potential को induce करने के लिए चैनल्स होते हैं सोडियम आयन के चैनल्स वो ओपन होंगे और न्यूरॉन का रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल एक्टिव मेम्ब्रेन पोटेंशियल में चेंज हो जाएगा. अभी हमारे पास सेंसरी रिसेप्शन के हवाले से पैराग्राफ है ये भी और ये सारे आपकी टेक्स्ट बुक से ही है बेटा जो मैं ये टॉपिक्स दे रहा हूँ यहाँ पे दैट ऑल एक्शन पोटेंशियल्स आर सेम अलाइक ऑल एक्शन पोटेंशियल्स आर सेम और अलाइक. And this diagram, the diagram you're looking at here, is actually showing different parts of the nervous system in connection with the body organs, which are responsible for taking impulses and communication with them. अब यहाँ पे क्वेश्चन उन्होंने हाईलाइट किया है आपके सामने बेटा दैट हाउ देन डज अ कॉमन एक्शन पोटेंशियल गिव राइज टू डिफरेंट सेंसेशन. हमने अभी बात की कि सारे रिसेप्टर्स नर्व इंपल्स के थ्रू मैसेज लेके जाते हैं और अगर सारे रिसेप्टर्स नर्व इंपल्स के थ्रू ही मैसेज लेके जाते हैं और वो नर्व इंपल्स का मैसेज ही ब्रेन डिटेक्ट करता है तो जरा बताइएगा कि फिर ब्रेन इन सेंसेशन के दरमियान वी आर डिस्कसिंग सेंसरी रिसेप्शन एंड देयर डिटेक्शन बाय द ब्रेन. वो सारे एनिमल्स जिनके अंदर ब्रेन है अभी आपने जैसे कि आंसर भी किया दैट दे आर हैविंग स्पेशलाइज्ड एरियाज इन द ब्रेन फॉर प्रोसेसिंग और इंटरप्रिटेशन. तो होता क्या है कि जब दो कॉजेज हैं बेसिकली डिफरेंशिएशन की कि हमें कैसे पता चलता है ये विजन का स्टिमुलस है पेन का है टेम्परेचर का और समथिंग एल्स. एक्चुअली स्पेशलाइज्ड रिसेप्टर्स और स्पेशलाइज्ड रिसेप्टर्स के बाद स्पेशलाइज्ड रिसेप्टर्स से कनेक्टेड सेंसरी न्यूरॉन व्हिच आर टर्मिनेटिंग इन द स्पेशलाइज्ड एरियाज ऑफ द ब्रेन. तो यहाँ पे एक आंसर का पार्ट हाइलाइटेड है
specific part of the brain, और दूसरा part ये है कि specialized nerve fibers जो कि हर एक type के stimuli के लिए different है. तो जब वो brain के अंदर action potential लेके जाते हैं, for example brain में visual cortex है, cerebrum का वो part जो vision से related है मेरे बच्चे, उसे बोलते हैं visual cortex. विजुअल कॉर्टेक्स क्या करेगा? विजुअल कॉर्टेक्स जो रॉड्स एंड कोन सेल्स के साथ कनेक्टेड न्यूरॉन है, सिर्फ उन्हीं के स्टिमुलाय को प्रोसेस करेगा. इट मींस जब रॉड्स एंड कोन सेल्स यानी आईज में से नर्व इंपल्स के थ्रू विजुअल कॉर्टेक्स में मैसेज जाएगा, तो विजुअल कॉर्टेक्स उसकी प्रोसेसिंग विजन के अकॉर्डिंग ही करेगा, एंड सो ऑन. बाकियों की एग्जाम्पल भी ऐसे हैं, पेन के लिए अलग है, थर्मोरिसेप्टर जो है उसके लिए अलग है, और बाकी senses, chemoreception, उसके भी अलग अलग sections बने होंगे. That's why brain differentiate कर लेता है. दूसरा point है intensity. How can we differentiate between low pain stimuli and high pain stimuli? ये कैसे पता चलता है कि pain कम हो रही है या ज्यादा हो रही है? तो इसकी भी दो causes हैं. Intensity is also detected by two factors. तो एक फैक्टर तो मैंने इधर लिखा भी होगा, आप लोग में इसको कौन बताना चाहेगा भाई? इधर मैं अनम्यूट कर रहा हूं बेटे आमना आबिद को. जी बेटा आमना आबिद, व्हाट डू यू थिंक? शाबाश. इसके अलावा ओके, अस्मा शाहिद, जी बेटा मैंने आपको अनम्यूट किया है, बताइएगा जरा कोई कॉज जो आपके माइंड में है. शी इज नॉट हियर. वेल, देयर आर टू फैक्टर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिटेक्शन ऑफ इंटेंसिटी. दो फैक्टर्स हैं जो इंटेंसिटी को डिटरमिन करेंगे. नंबर वन, एक छोटी सी एग्जांपल मैं दे रहा हूं. ऑब्वियसली कट छोटा लगा हो स्किन के ऊपर कहीं पे भी तो पेन कम है, अगर कट ज्यादा एरिया में हो तो पेन ज्यादा होगी. व्हाट डज इट मीन? नंबर ऑफ न्यूरोनल फाइबर्स विच आर इफेक्टेड बाय दैट इंजरी, वो सारे नर्व फाइबर्स जो इस इंजरी से इफेक्टेड हैं, अगर वो कम है नर्व फाइबर तो ऑब्वियसली पेन की सेंसेशन भी कम है, अगर वो नर्व फाइबर ज्यादा हैं तो पेन की सेंसेशन भी ज्यादा है. लाइबा जट, जी बेटा मैंने आपको अनम्यूट कर दिया है, पूछिए क्या पूछना चाह रहे हैं या बताना चाह रहे हैं. सॉरी लारे सर. यस सर, सर मैं बताना चाह रही हूँ कि इंटेंसिटी को डिटेक्ट उसकी स्ट्रेंथ की बेस पे डिटेक्ट किया जा सकता है. जैसा कि आपने कहा कट छोटा होगा तो पेन कम होगा, अगर कट ज्यादा होगा तो पेन ज्यादा होगा. वेरी गुड बेटा, थैंक यू. वेल, दूसरा भी एक फैक्टर है यहाँ पे क्लास. दूसरा फैक्टर क्या है? अब सेम अगर एरिया में कट लगा हुआ है और एक कट के ऊपर आप सॉल्ट ऐड कर देते हैं, नमक फेंक देते हैं भाई जख्मों पे, नमक छिड़क देते हैं, व्हाट हैपेंस देन? जिस एरिया में, जिस साइट पे आपने केमिकल अप्लाई किया या सॉल्ट ऐड किया जिस इंजरी साइट पे, वहां पे नर्व इंपल्सेस की जनरेशन ज्यादा होगी. इसका मतलब है सेकेंड फैक्टर क्या होगा? सेकेंड फैक्टर इज द नंबर ऑफ नर्व इम्पल्सिस पासिंग थ्रू दैट एरिया इन पर यूनिट टाइम. नंबर ऑफ नर्व इम्पल्सिस कितनी ट्रांसमिट हो रही है उस एरिया से, उससे हम कहते हैं बेटा कि अगर ज्यादा नर्व इम्पल्सिस पर यूनिट टाइम में जा रही है, यानी फ्रिक्वेंसी अगर ज्यादा है तो भी इंटेंसिटी ज्यादा फील होगी. तो ये दो फैक्टर्स थे, एक ज्यादा नर्व फाइबर्स का इन्वॉल्व होना, एंड नंबर टू इन्वॉल्वमेंट ऑफ मोर नर्व इम्पल्सिस. अब सेंसरी रिसेप्टर्स कोई भी हो, इनके क्या फीचर्स हो सकते हैं? जो डायग्राम ऐसे नजर आ रही है आपको, ये बस एक पीकॉक मेंटिस है जिसने अपनी अपीयरेंस जो है वो शो की हुई है. ये एक 800 पोर्ड का मेंबर है. वेल, यहाँ पे हम जो बात डिस्कस कर रहे हैं सेंसरी रिसेप्शन, सेंसरी रिसेप्टर्स आर हैविंग फॉलोइंग बेसिक फीचर्स दैट देयर having always sensitive receptor cells. अब वो receptor cells connected होते हैं हमेशा neurons के साथ ताकि nerve impulse को आगे पहुंचा सकें. और यकीनन वो neurons कौन से होते हैं बेटा? Sensory neurons जो impulse को
ब्रेन तक ट्रांसमिट करते हैं. नंबर टू, दिस स्ट्रक्चर इज डिजाइंड टू रिसीव अ स्पेसिफिक स्टिमुलस. तो उनका जो स्ट्रक्चर है उसमें एक स्पेसिफिक स्टिमुलस रिसीव करने के लिए जाहिर है मॉडिफाइड होता है. थर्मोरिसेप्टर्स है उनका स्ट्रक्चर और तरह का होगा, नोसीसेप्टर्स है उनकी नर्व एंडिंग्स और तरह की, रॉड्स कोन सेल्स उनका स्ट्रक्चर और तरह का, और इन सारे रिसेप्टर्स का साइनेप्स हमेशा सेंसरी नर्व फाइबर्स के साथ बनता है. एफरेंट नर्व फाइबर्स मीन सेंसरी न्यूरॉन्स. एफरेंट नर्व फाइबर इज अनदर नेम फॉर सेंसरी न्यूरॉन. एंड इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम द नर्व इंपल्स इज ट्रांसलेटेड इनटू अ रिकॉग्नाइजेबल सेंसेशन सच एज साउंड, वियन और कीमोरिसेप्शन और अदर टाइप्स ऑफ रिसेप्टर्स. तो ये डिफरेंट फैक्टर्स हैं, डिफरेंट जो प्रॉपर्टीज हैं सेंसरी रिसेप्शन के हवाले से जो डिस्कस हुई है. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट बैरोरिसेप्टर्स. बैरोरिसेप्टर्स आर इन्वॉल्व इन डिटेक्शन ऑफ प्रेशर चेंजेस. ये प्रेशर को डिटेक्ट करने के लिए तमाम ऑर्गेनिजम्स के अंदर मौजूद हैं. जूलॉजिस्ट्स हैव आइडेंटिफाइड नॉट आइडेंटिफाइड एनी स्पेसिफिक स्ट्रक्चर फॉर बैरोरिसेप्टर्स इन इनवर्टिब्रेट्स, बट देयर आर सर्टेन एग्जांपल्स इन व्हिच वी कैन सी दैट इनवर्टिब्रेट्स दे कैन आल्सो डिटेक्ट some sort of pressure. For example, यहाँ पे कुछ example दी हुई है, ocean dwelling copepod. ये जो आपको diagram नजर आ रही है मेरा बेटा, इसमें first diagram, this one, is a diagram of copepod, crustacean. Cyclopes भी बोलते हैं इनको, copepod भी बोलते हैं. Arthropoda के members हैं, aquatic arthropod crustaceans. Ctenophora, jellyfishes का जो group है, ये Ctenophora, आपके पास ये, आपने comb jellies पढ़ी हुई है इससे पहले, ये उसकी डायग्राम है बुक में. कुछ इस टाइप की डायग्राम आपके पास फर्स्ट सेमेस्टर में गालबन इनवर्टिब्रेट्स में आपने इसको पढ़ा था. मेड्यूसे, यू नो वेरी वेल उनकी जो मेड्यूसे फॉर्म है और पोलियो फॉर्म है, जेलीफिश की मेड्यूसे फॉर्म. और स्क्विड्स, ये नेक्स्ट डायग्राम भी मैं इसकी एड की हुई है नेक्स्ट मैंने, लेकिन स्क्विड को आप लोग जानते हैं, दे आर द मेंबर्स ऑफ फाइलम मोलस्का. सम इंटरटाइडल क्रस्टेशियंस, इंटरटाइडल जो ओशन के जो किनारे पे रह रहे होते हैं जहां पे टाइड्स हैं, कोऑर्डिनेट माइग्रेटरी एक्टिविटी विद डेली टाइडल मूवमेंट. टाइडल मूवमेंट में प्रेशर चेंज हो रहा होता है तो अपनी माइग्रेटरी एक्टिविटी को उन टाइडल मूवमेंट के साथ रेगुलेट करते हैं. इट मीन्स दे आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ बैरोरिसेप्टर्स इन देयर बॉडी. तो इनवर्टिब्रेट्स में थोड़ा बहुत जो है वो डिटेक्शन हो जाती है. ये जो पिक्चर आपको नजर आ रही है ये प्रीवियस स्लाइड के साथ मैंने थोड़ा सा जो उसके अंदर एग्जांपल्स आई थी बेटा उनको यहाँ पे हाईलाइट किया है. लेफ्ट साइड पे जो डायग्राम्स बनी है ये सारे के सारे क्रस्टेशियंस हैं, आइदर दे क्रैब, कॉपीपोड, साइक्लोप्स, ये सारे के सारे डिफरेंट फॉर्म्स हैं क्रस्टेशियंस की. राइट साइड पे जो अपर डायग्राम आपको नजर आ रही है इट्स अ स्क्विड. स्क्विड इनवर्टिब्रेट में एक लार्जर एनिमल्स हैं, इनकी आईज बड़ी फेमस हैं. They are the largest eyes in the invertebrate phyla. Even तमाम animals में सबसे बड़ी eyes squid की होती हैं. और ये आपको jellyfish की medusae form नजर आ रही है last पे diagram में. Is the jellyfish medusae. इनके हवाले से भी जिक्र है इन examples में कि इनमें baroreceptors detect किए गए. The next type of receptors which we are going to discuss over here are the chemoreceptors. Chemoreceptors क्या करते हैं? Chemoreceptors they are responsible for the detection of chemical changes in the surrounding environment. Iske bare mein ek point highlighted hai, isko lazmi aapne yaad rakhna hai. Ye sare receptors ke hawale se short questions ban sakte hain ya ek se zyada receptors ko mila ke long questions bhi aa sakta hai. Sensory reception overall invertebrates ke andar isko discuss karne ke liye aa sakta hai. Chemoreception is considered as the oldest and most universal sense in the animal kingdom. Past people can see it. For example, protozoa have a chemical sense. They respond with avoidance behavior to acid, alkali, and salt stimuli. Protozoa, they are not animals, but they are animal-like protist. ये animal-like हैं इसलिए इनको अक्सर हम animal के साथ invertebrate की examples जब हम discuss कर रहे होते हैं तो protozoa की बात करते हैं. But keep in your mind, protozoa they are not animals. They are just animal-like protist. स्पेसिफिक केमिकल्स दैट अट्रैक्ट प्रीडेटरी सिलिएट्स, सिलिएट्स के अंदर भी इसको जो है वो आइडेंटिफाई किया गया है पैरामिशियम वगैरह के ग्रुप में. द केमोरिसेप्टर्स ऑफ मेनी एक्वेटिक इनवर्टिब्रेट्स दे आर लोकेटेड इन पिट्स और डिप्रेशंस
घड़े से बने होते हैं, वहां पे केमिकल रिसेप्टर्स उनके अंदर मौजूद होते हैं। जैसे कि राइट साइड पे बनी डायग्राम में आपको एक जो है वो कीमोरिसेप्टर का बेसिक स्ट्रक्चर बताया हुआ है। बेटा इससे पहले हमने रिसेप्टर्स का स्ट्रक्चर डिस्कस किया कि ऑल रिसेप्टर्स दे आर हैविंग स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर एंड दे आर कनेक्टेड विद सेंसरी न्यूरॉन। अब इस रिसेप्टर को देखिएगा जरा राइट साइड पे जो आपके पास डायग्राम है कि इसमें ये रिसेप्टर की शेप है जिसमें एक स्पेसिफिक कवरिंग है वॉल ऑफ द हेयर, इसमें पोर है एक टिप ताकि वहां से केमिकल्स है वो पोर के अंदर एंटर हो सके, और ये जो फाइबर्स हैं ये डेंड्राइट एंडिंग्स हैं सेंसरी न्यूरॉन्स की। ये सोमा या सेल बॉडी न्यूरॉन का नजर आ रहा है, सेंसरी न्यूरॉन सेल बॉडी और सोमा, एंड दीज आर द एक्सोनल फाइबर्स विच आर कैरिंग इंपल्स टूवर्ड्स देयर सेंट्रल नर्वस सिस्टम। अब होता क्या है कि कोई भी केमिकल जाहिर है यहां से डिटेक्ट होगा इस पोर के थ्रू, और ये न्यूरॉन उसको डिटेक्ट करके उस चेंज को उस इंपल्स को स्पेसिफिक पार्ट ऑफ द नर्वस सिस्टम वहां तक इसको ट्रांसफर करेंगे ताकि उस सेंस को जो है वो डिटेक्ट किया जा सके। आर्थ्रोपोड्स के ये सेंसिला का स्ट्रक्चर दिया हुआ आपके पास इस डायग्राम के अंदर, जो केमिकल रिसेप्शन के साथ साथ बाजू का तो दूसरी जो सेंसेस हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए भी मॉडिफाइड होते हैं। कीमोरिसेप्टर्स आर यूजुअली ऑन द एंटीने, माउथ पार्ट्स में भी हो सकते हैं, बाजू का लेग्स के ऊपर भी हो सकते हैं, लेकिन ये माइन्यूट स्मॉल हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं विच आर नाउन एज सेंसिला। तो ये सेंसिला कीमोरिसेप्शन के हवाले से बेटा यहाँ पे शोन है। नेक्स्ट सेंस, ये जो नेक्स्ट स्लाइड है ये भी कीमोरिसेप्शन की एक एग्जाम्पल यहाँ पे उन्होंने मेंशन की हुई है। ये डायग्राम में जो दो डिफरेंट आपको कलर्स के इंसेक्ट्स या आर्थ्रोपोड्स नजर आ रहे हैं, ये बेटा सिल्क वर्म की अडल्ट फॉर्म है। सिल्क वर्म रेशम का जो कीड़ा होता है लार्वल फॉर्म, ये उसकी अडल्ट फॉर्म है बॉम्बिक्स मोरी। ये दो डिफरेंट स्पीशीज उसकी शोन है, और बॉम्बिक्स मोरी के हवाले से एक केमिकल डिटेक्शन है फीमेल्स के अंदर। फीमेल सिल्क मॉथ दे प्रोड्यूस बॉम्बिकोल, ये एक फेरोमोन है, सेक्स हार्मोन है, सेक्स अट्रैक्टेंट है जो ये प्रोड्यूस करते हैं मेल्स के लिए ड्यूरिंग ब्रीडिंग, ब्रीडिंग पार्ट ऑफ देयर लाइफस्टाइल। अडल्ट स्टेज पे ये मॉथ जो है वो ब्रीडिंग करते हैं तो उसमें फीमेल बॉम्बिकोल सिक्रीट करेंगी। बॉम्बिकोल एक ऐसे केमिकल का नाम है विच हैव बीन ऑब्जर्व्ड दैट मेल कैन डिटेक्ट फ्रॉम सेवरल माइल्स डाउनवर्ड, एन एबिलिटी दैट कन्फर्स दैट शोज obvious reproductive advantage in a widely dispersed species. कि ये इनका एक reproductive advantage है that they can easily breed by detection of bombicol. अब bombicol की detection आपको यहाँ पे इसलिए cite की गई है बेटा, it's chemoreception. chemoreception की एक form है। इसके अलावा chemoreceptor that provide information that the animal uses to perform tasks such as humidity detection, pH assessment, prey attack tracking, food recognition, mate location, ये सारे वो आपके लिए फैक्टर्स हैं या पैरामीटर्स हैं जिनमें कीमोरिसेप्शन हेल्पफुल हो सकती है। वेल द नेक्स्ट रिसेप्टर विच वी आर गोइंग टू डिस्कस ओवर हियर इज टाइप ऑफ जियोरिसेप्टर्स। जियोरिसेप्टर्स दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिटेक्शन ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स। ये भी बड़े कॉमन से हैं एनिमल किंगडम के अंदर, और इनवर्टिब्रेट्स में बार बार इसका जिक्र आप करेंगे स्टेटोलिथ के नाम से, स्टेटोलिथ, स्टेटोसिस्ट, इस तरह की टर्म्स आप फर्स्ट सेमेस्टर में भी डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे मैंने उनको हाईलाइट किया हुआ है विद डायग्राम भी, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। ये यूजली एनिमल को ओरिएंटेशन में भी हेल्प कर रहे होते हैं कि अपसाइड कौन सी है, डाउन साइड कौन सी है। मोस्ट जियो रिसेप्टर्स दे आर स्टेटोसिस्ट। स्टेटोसिस्ट, स्टेटोस का मतलब होता है स्टैंडिंग, एंड ये किस चीज वर्ड है, ब्लैडर का मतलब है कि एक ऐसा ब्लैडर लाइक स्ट्रक्चर जो पोजीशन के बारे में बताएगा। यूजुअली स्टेटोसिस्ट कंसिस्ट ऑफ अ फ्लूइड फिल्ड चैम्बर। ये एक स्टेटोसिस्ट का स्ट्रक्चर राइट साइड पे बना हुआ बेटे आपको नजर आ रहा है। ये स्टेटोसिस्ट, ये क्रॉस सेक्शन उसका एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, उसका क्रॉस सेक्शन उसको कट करके शो किया गया। Within the chamber is a solid granule called a statolith. ये जो solid granule है ये statolith है, और बाकी इस पूरे chamber के अंदर इस area में ये यहाँ पे fluid filled
यहाँ पे एक फ्लूइड मौजूद होगा जिसके अंदर ये स्टेटोलिथ मूव करता है, बट इस स्टेटोलिथ की मूवमेंट, इस स्टोन लाइक स्ट्रक्चर की मूवमेंट, स्टेटोलिथ का मतलब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिथोस स्टोन से है, जब कोई एनिमल मूव करेगा तो ये स्टेटोलिथ मूव करता है। आप अगर फोकस कर सकें बेटा यहाँ पे, लेट मी मेक इट मोर क्लियर कि ये जो स्टेटोसिस्ट है इसमें साइड पे जो लाइनिंग नजर आ रही होगी आपको, इस लाइनिंग में जो सेल्स हैं, दीज सेल्स आर सिलिएटेड, ये सिलिएटेड सेल्स नजर आ रहे हैं। ये सिलिएटेड सेल्स के साथ जैसे ही स्टेटोलिथ किसी भी पॉइंट पे हिट करता है, तो उस स्पेसिफिक टाइप के, स्पेसिफिक एरिया के सेल्स स्टिम्युलेट हो जाएंगे। अब इन सेल्स के साथ अल्टीमेटली क्या कनेक्टेड होगा, सेंसरी न्यूरॉन्स, सेंसरी न्यूरॉन कनेक्टेड होंगे, और सेंसरी न्यूरॉन इस चीज को जो है वो डिटेक्ट करेंगे। सेंसरी न्यूरॉन विल हेल्प इन द डिटेक्शन, वो इसको डिटेक्ट करेंगे कि किस साइड पे या किस एंड पे स्टेटोलिथ की जो है वो स्टेटोलिथ हिट की है, और उसके अकॉर्डिंग बॉडी की पोजीशन जो है उसको डिटरमिन किया जाएगा। फॉर एग्जांपल व्हेन एन एनिमल मूव्स, बोथ द मूवमेंट ऑफ द स्टेटोलिथ एज वेल एज फ्लो ऑफ फ्लूइड ओवर द सेंसरी एपिथीलियम, कि स्टेटोलिथ के साथ साथ सेंसरी एपिथीलियम में फ्लूइड भी मूव करेगा, इट प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट द एनिमल्स लीनियर एज वेल एज रोटेशनल एक्सेलरेशन रिलेटिव टू द एनवायरमेंट, कि एनिमल की जो लोकोमोशन है, मूवमेंट है, उसकी डिटेक्शन हो पाएगी। सच रिसेप्टर्स आर नोन एज जियो रिसेप्टर्स, और जियो रिसेप्टर्स के एग्जाम्पल्स यहाँ पे गिवन है, दे फाउंड इन वेरियस गैस्ट्रोपोड्स। गैस्ट्रोपोड्स में आ जाते हैं स्नेल वगैरह, स्नेल यहाँ पे मैं नहीं ऐड कर सका यहाँ पे शायद, लेकिन स्नेल ऑब्वियसली आपने ऑब्जर्व किया होगा, ये भी मोलस्क है। सिफेलोपोड्स, सिफेलोपोडा बड़ी एक्टिव मेंबर्स हैं फाइलम मोलस्का के ही, ऑक्टोपस, स्क्विड और ये जो नॉटिलस है, ये तीनों एग्जाम्पल्स हमारे पास सिफेलोपोडा की हैं, मोलस्का की, जो आपको इस डायग्राम में, इस पिक्चर में नजर आ रही हैं। निमर्टियंस, ये मैंने आगे पिक्चर्स ऐड की हुई हैं, राउंड वर्म्स की तरह की इनकी शेप होती है। पोलिकीटे एंड स्काइफोजोन्स, दीज एनिमल्स यूज इंफॉर्मेशन फ्रॉम स्टेटोसिस्ट इन डिफरेंट वेज। फॉर एग्जाम्पल बर्रोइंग इनवर्टिब्रेट्स हैं, जो बरोज बनाते हैं, ऐसे इनवर्टिब्रेट जो बरोज बना के रह रहे होते हैं, दे कैन नॉट रिलाई ऑन फोटो रिसेप्टर्स फॉर ओरिएंटेशन। बरोज बनाने वाले इनवर्टिब्रेट ने बरोज के अंदर जब जाना है तो वहां पर तो लाइट नहीं होगी ना, वो अपने आप को ओरिएंट करने के लिए, जैसा कि अक्सर इनवर्टिब्रेट्स करते हैं, जो पानी के अंदर लाइट पड़ी होती है उसके अकॉर्डिंग अपनी ओरिएंटेशन, अपनी पोजीशन सेट करते हैं। अब बर्रोइंग इनवर्टिब्रेट्स क्या करेंगे, दे कैन नॉट रिलाई ऑन फोटो रिसेप्टर्स फॉर ओरिएंटेशन, इंस्टेड दे रिलाई ऑन जियो रिसेप्टर्स फॉर ग्रेविटेशनल, फॉर द डिटेक्शन ऑफ ग्रेविटी, सो दैट दे कैन मेंटेन देयर प्रॉपर पोजिशन अकॉर्डिंग टू द सबस्ट्रेटम और एनवायरमेंट। ये जो बाकी यहाँ पे एनिमल्स की एग्जाम्पल हमने डिस्कस किए, ये सिफेलोपोडा के मेंबर्स जो आपने पहले देखे, उसके अलावा कुछ, और ये निमर्टियंस हैं। राइट साइड पे जो आपको बने हुए वर्म्स नजर आ रहे हैं, ये सारे के सारे बेटा निमर्टियंस हैं। और ये जो लेफ्ट साइड पे आपको बनी डायग्राम नजर आ रही है, दीज आर बर्रोइंग वर्म्स या पोलिकीटे जो आपने फाइलम एनेलिडा में क्लासेस पढ़ी है, ओलिगोकीटे अर्थफॉर्म, हाइरोडीनिया लीच वाली क्लास, और एक पोलिकीट पढ़ा था नेरीज वगैरह, ये वो है। राइट साइड पे ये स्काइफोजोन्स, जेलीफिश की एक जो आपने टाइप पढ़ी है, स्काइफोजोन्स मेड्यूसे फॉर्म है, वो आपको नजर आ रही है, क्लास स्काइफोजोआ का मेंबर है। और ये लोअर साइड पे अगर आप डिटेक्ट कर सकें कि ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट, ऑब्वियसली एनिमल तो नहीं है, तो ये कारपेंटर्स लेवल है जिसके थ्रू वो बैलेंस देखते हैं कोई सरफेस पे, कि क्या ये सरफेस प्लेन बनी है या नहीं। तो इसमें ये लिक्विड सा एक कॉर्नर पे एक ग्लास के अंदर जो है ये एक लिक्विड बबल नजर आ रही होती है, इस बबल की पोजीशन से आइडिया हो रहा होता है कि बैलेंस है या नहीं, या ये सरफेस प्लेन है या नहीं। तो इसके हवाले से भी हम जो है यहाँ पे भी देख लेते हैं कि कारपेंटर्स लेवल का एक जगह पे नेक्स्ट स्लाइड में आप जिक्र करेंगे।
वेल जियो रिसेप्टर्स का ही टॉपिक यहाँ पे भी हम कुछ दूसरी एग्जांपल्स के साथ डिस्कस कर रहे हैं कि कुछ ऐसी स्पीशीज जो प्लांकटोनिक होती हैं, फ्री फ्लोटिंग जू प्लांकटन्स एज वेल एज फाइटोप्लांकटन्स, उसमें जू प्लांकटन्स एनिमल जू प्लांकटन्स का जिक्र है, दे ओरिएंट इन थ्री डायमेंशनल एक्वेटिक एनवायरमेंट यूजिंग स्टेटोसिस्ट, कि वो भी स्टेटोसिस्ट को यूज करते हैं, स्पेशली जब लाइट नहीं होती या बहुत कम लाइट है जिस एरिया में पानी के अंदर, वहां पे ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे. इन एडिशन टू हैविंग स्टेटोसिस्ट, देयर आर सर्टेन अदर टाइप्स ऑफ मैकेनिज्म्स बाय विच एनिमल्स कैन डिटेक्ट ग्रेविटी और कैन ओरिएंट देमसेल्व्स. फॉर एग्जांपल्स यहाँ पे बात की गई है एयर बबल्स की. एयर बबल्स ट्रैप्ड इन सर्टेन पैसेजवेज, फॉर एग्जांपल ट्रेकियल ट्यूब्स ऑफ इंसेक्ट्स. ये इंसेक्ट्स का ट्रेकियल सिस्टम शोन है राइट साइड पे, दैट इज देयर रेस्पिरेटरी सिस्टम. तो इसके अंदर वो बाज़ूकात बबल्स ट्रैप हो जाती हैं, जैसा कि कारपेंटर लेवल आपने प्रीवियस स्लाइड में देखा, उसके अंदर बबल ट्रैप होती है. तो उसकी पोजीशन से भी इनको बाज़ूकात जियो रिसेप्शन मिल रही होती है. द एयर बबल्स स्टिम्युलेट सेंसरी ब्रिसल्स दैट लाइन द ट्यूब्यूल्स एंड देन एनिमल डिटेक्ट्स इट्स पोजिशन रिलेटिव टू द एनवायरमेंट. नेक्स्ट हाइग्रोरिसेप्टर्स वगैरह, ये इंशाल्लाह हम कल डिस्कस कर रहे होंगे. मैं यहाँ पे बेटा इसको स्टॉप कर